दोस्तों हाल ही के दिनों में सूखी खांसी यानी कि ड्राई कफ की समस्या बहुत ज़्यादा चल रही है। इसमें खांसी तो आती है पर बलगम नहीं आता, खांसी करने पर गला छिल जाता है। ये समस्या व्यक्ति को बहुत ज़्यादा परेशान करती है। इस समस्या को ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा जो ट्रीटमेंट दिया जाता है वो हम जानते हैं। इस समय व्यक्ति को एक सिरप और 2 तरह की टेबलेट दी जाती है, जिसमें जो सिरप है वो है डेक्स्ट्रोमिथोर्फेन। इसे 10 ml दिन में 3 बार दिया जाता है। साथ ही में मोन्टेलुकास्ट प्लस लिवोसेट्रिजिन तथा डेक्सामेथासोन टेबलेट है, जिसे रात में एक टेबलेट लेने की सलाह दी जाती है। इन्हें 5 दिन तक दिया जाता है और व्यक्ति की खांसी में आराम मिलता है। ज्यादा समस्या होने पर डॉक्टर से मिले। दोस्तों ऐसे ही महत्वपूर्ण दवाओं के बारे में जानकारी पाने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।